Okay, students, so let us look at this question. Total of male and female populations in a city increased by 25% from 1970 to 1980. During the same period, male population increased by 40% while the female population increased by 20%. देखो ऐसे अगर आप इस इंफॉर्मेशन को यूज करो तो आपको पता लग जाना चाहिए कि आप यहाँ से मेल और फीमेल का रेशियो निकाल सकते हो, राइट? क्योंकि हमें ये गिवन है कि मेल्स की जो परसेंटेज है वो 40% से बड़े हैं। अगर हम फीमेल्स की बात करें वो 20% से बड़े हैं। बट इफ वी कंबाइन देम द टोटल इंक्रीज इज 25%, राइट? मेल 40% से बड़े, फीमेल 20% से बड़े, ओवरऑल पॉपुलेशन 25% से बड़ी है। तो यहां अगर मैं एलिगेशन लगा लूं तो मैं मेल और फीमेल्स का रेशियो निकाल सकता हूँ। सो डिफरेंस ऑफ 20 एंड 25 इज 5, डिफरेंस ऑफ 25 एंड 40 इज 15। यू कैन सी रेशियो ऑफ 5:15 इज 1:3। इसका मतलब है मेल और फीमेल की जो पॉपुलेशन थी 1970 में, दैट वाज 1:3। आई होप यहां तक सबको क्लियर है। ओके, नाउ लेट्स एज्यूम नंबर ऑफ मेल्स टू बी 100, ठीक है, नंबर ऑफ फीमेल्स टू बी 300। यू कैन एज्यूम एनी वैल्यू। ये 1970 की बात हो रही है। नाउ लेट्स टॉक अबाउट 1980। अब 1980 में देखें, मेल की पॉपुलेशन 40% से बढ़ गई, तो नंबर ऑफ मेल्स फ्रॉम 100 विल बिकम 140। Number of females increased by 20% from 1970 to 1980. So 300 को अगर 20% से increase करें, this will become 360. Now further it is given from 1980 to 1990. Okay, 1980 to 1990. Female population increased by 25%. तो female population को अगर मैं 25% से बढ़ा दूं, 25% मतलब 1/4 of 360 is 90. So 90 से अगर increase होगा, it will become 450. Okay, students. Further, it is given if the female population is twice the male population. If the female population is twice the male population, then the percentage increase in the total of male and female population in the city from 1970 to 1990. तो पहले तो 1990 के बारे में देख लें। वो कह रहे हैं कि फीमेल पॉपुलेशन मेल पॉपुलेशन के ट्वाइस है। फीमेल पॉपुलेशन तो 450 हमने कैलकुलेट करी हुई है। इट इज ट्वाइस द पॉपुलेशन ऑफ मेल, सो दिस मेल पॉपुलेशन विल बी 225। अब अगर हम टोटल करें मेल और फीमेल का 1970 का टोटल, दैट कम्स आउट टू बी 400। और अगर मेल और फीमेल का हम टोटल करें 1990 का, so this comes out to be 450 plus 225 which is 675। अब वो यही पूछ रहे हैं यार कि 400 से अगर वैल्यू 675 होगी तो कितने परसेंट का इंक्रीज आया है। सो डिफरेंस इज 275 डिवाइडेड बाय इनिशियल वैल्यू into 100. So basically 275 by 4, right students? So if you calculate it, this comes out to be 68.75. Option C is the correct answer.